काफी देर इंतजार किया, काफी सब्र रखा, फिर लगा तुम कुछ ना कहोगे। नितिन, मुझे तुम्हारी आवाज काफी अच्छी लगती है और मुझे कहीं ना कहीं लग रहा था कि तुम राखी के फेस्टिवल में कोई ना कोई वीडियो जरूर निकालोगे जो मैं अपने भाई को भेज सकूं। पर अभी तक तुम्हारी कोई वीडियो आई ही नहीं, तो सोचा क्यों ना जो दूरियां तुमने कम करी थी मैं उसका ही फायदा उठा लूं। ये पोइट्री मैंने तो नहीं लिखी पर तुम्हारे लिए भेज दी ताकि तुम इस पर कोई ना कोई वीडियो बना सको, वो भी आज ही राखी के फेस्टिवल पर। अक्षिता। सबसे पहले तो आपको रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं और पूरे दिल से धन्यवाद कि आपको मेरी आवाज अच्छी लगती है। रक्षाबंधन के फेस्टिवल में वीडियो निकालने का वैसे कुछ सोचा तो नहीं था, पर अच्छा है कि आपने नजदीकियों का फायदा उठाया और आपने मुझे मेरे इंस्टा पे मैसेज कर दिया। और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी दी हुई लाइंस, आपकी भेजी हुई लाइंस अच्छे से आपके भाई के लिए बोल सकूं। चंदा रे मेरे भैया से कहना, ओ मेरे भैया से कहना, बहना याद करे, ओ चंदा रे। क्या बतलाऊं कैसे है वो, बिल्कुल तेरे जैसे है वो। तू उसको पहचान ही लेगा, देखेगा तो जान ही लेगा। तू सारे संसार में चमके, हर बस्ती हर गांव में दमके। कहना अब घर वापस आ जा, तू है घर का गहना, बहना याद करे, ओ चंदा रे, ओ चंदा रे। राखी के धागे सब लाए, कहना अब ना राह दिखाए। मान के नाम की कसमें देना, भेंट मेरी के रस्में देना। पूछना उस रूठे भाई से, भूल हुई क्या इस बहन से। बहिन पराया धन है कहना, उसने सदा नहीं है रहना। बहना याद करे, ओ रे चंदा रे, ओ चंदा रे। नजदीकियों को कम करने के बाद ये पहला मैसेज था अक्षिता का। और रक्षाबंधन के इस त्योहार में आपको अपने YouTube चैनल की तरफ से एक छोटा सा तोहफा देना चाहता हूं जो आपके पास जल्द ही पहुंच जाएगा।